Hey fam, welcome back to the Red Star. So here we are back again with another episode, part two of India's Got Latent episode 9, Deepak Kalal वाला episode. भाई बहुत ही crazy चल रहा है episode, तो जो part two है वो बहुत ही मजा आएगा देखने में. Let's begin और देखते हैं आगे का part कैसा है. Okay, are we ready for some stand-up comedy? Yes, let's go. Make some noise for Bhavya Shah. Whoa! Okay. Oh. आप जा सकते हैं. एक बार जोर तालियां फॉर भव्य शाह एवरीवन. लेट्स गो. एक सेकंड ना, एक स्टेप लेफ्ट ले लो. हाँ, थैंक यू. हाँ. फॉर मेनी ऑफ यू दिस मे बी योर फर्स्ट टाइम सीइंग मी, बट डोंट वरी, दिस इज ऑल्सो माई जीरोथ टाइम सीइंग ऑल ऑफ यू. If you've ever met a blind person before, raise your hand. I mean, give me a cheer. For those of you not laughing right now, nice to meet you. I should introduce myself. My name is Bhavya Shah, and I study mathematics and computer science at Stanford University. Whoa! Thank you. Thank you so much. So when my joke doesn't land, you should feel dumb for not getting it. I know what you're expecting of me, basic blind jokes, but I don't want to do those. I want to level you up, so I'm going to tell you a Kashmir joke instead. Let's go. Samay bhai, I really feel for the people of Kashmir, because the life of a Kashmiri is just like the life of a blind person. Dono blackout mein jeete hai. अग्गू भाई, आई हेट रेसिज्म बिकॉज आई कैनॉट पार्टिसिपेट इन इट. आई एम अ फेमिनिस्ट, आई बिलीव इन इक्वालिटी, सो वेन एवर आई एम हैविंग सेक्स विद समवन, आई ब्लाइंड फोल्ड देम. शोले देखी है सबने, उसमें डायलॉग था कितने आदमी थे. एज अ ब्लाइंड पर्सन द क्वेश्चन यू गेट फ्रॉम बुलीज इज कितनी उंगली है. मेरा जवाब सिंपल है, एक. नाइस, दैट्स माय टाइम. लेट्स गो. इजी, लेट्स गो. कूल. You have a standing ovation. Thank you. Nice. Man, one, you nice are one. So good, yaar, Bhavya Shah. It was zorda tha, man. Yeah. Bro, like, can you see us at all, or you cannot see us at all? Nay, fully blind. Fully blind, man. Mm-hmm. You speak Braille? Don't speak Braille. Oh yeah, you feel. sorry. How dumb am I? Printing engineer. मैं उतना ही ब्रेल बोलता हूँ जितना समय कश्मीरी. मैं तो बोलता हूँ कश्मीरी भाई. क्या बचाओ बचाओ. बचाओ बचाओ. मैंने अपना पहला ओपन माइक किया था, उसके पहले आपकी और विदित की दोनों अंडरस्टैंडिंग कॉमेडी वाली स्ट्रीम्स देखी थी. देखी थी I liked you. You're very nice. I wish I could say the same. Moment hai bhai, moment hai. Deepak ji ne thook diya kya? He's too good, bhai. Great presence of mind. Great. A
एक और सुनोगे दीपक कलाल जोक? रिसेंटली रक्षाबंधन था, तो अनलाइक दीपक कलाल मैंने अभी भी बांध रखी अपनी राखी. क्या बात है, क्या बात है दीपक भाई. और इसकी इसकी घान मार दो भाई. और मजा आ रहा. तो भव्य भाई, ये आपको बचपन से योर बॉर्न लाइक दिस? नहीं नहीं, इट हैपेंड लेटर इन लाइफ. ओके. किसी के प्यार में अंधा हो गया. बहुत भारी पड़ गया ये प्यार. दिस गाय मैन. Wow. हाँ, इतना कॉन्फिडेंस कैसे है आप में? लाइक दैट्स सो गुड एंड सो इंस्पायरिंग. नहीं नहीं, आई ऑल्सो फील डाउन, देर आर डेज, बट फिर मैं दीपक कलाल के बारे में सोच लेता हूँ. मुझे हमेशा लगता है जो भी दीपक को देखता है उसको लगता है क्या चूतिया ये, पर जो नहीं देख रहा है उसको भी चूतिया लग रहा है. But like you use YouTube and everything. I do. Would you like to demonstrate? Yeah, sure. I have my phone. आवाज आ रहा है, आवाज आ रहा है. But this is on 2x speed, 3x. What is this? नहीं वो इंटरनेट कम है यहाँ पे शायद इससे. 4x. 4x. You listen at 4x. हाँ, slow करो. हाँ. What the fuck? Battery 10%. So tell me something. You have the ability to listen at 4x is what you're saying, at a higher speed than what normally people can. नहीं नहीं, वो दीपक राव की वीडियो आती है तो तेज से चलाता है. तो मेरे भाई ये क्या था? Like this is not usually the YouTube we watch, right? नहीं, it is the YouTube that everyone else watches. बस मेरा जो screen reading software है वो efficiency के लिए मैंने उसकी speed over time बढ़ा दी है. भाविया तुम्हें कहा है कि मुझे रुको ना. मुझे पानी पीना बहुत पसंद है, लंड पिएगा मेरा भाई. मेरी आंखें हैं फिर भी दीपक का लंड नहीं दिखेगा मुझे. उसने लिखा है ड्राइविंग टूर ही खराब है. आप गाड़ी भी चलाते हैं? कभी ठोक दिया गाड़ी अंधा है क्या? हाँ बोल रही है. भाई यहाँ लिखा है थ्री थिंग्स यू कैनॉट लिव विदाउट इज ब्लैक पिंक. व्हाट द फक इज दैट? केपॉप गर्ल ग्रुप है. बहुत बढ़िया है, सुनना कभी. नाइस. तो आपको के पॉप की लड़कियों का गाना पसंद है? हाँ भाई, बड़े शर्मा रहे हैं भाई. ब्रो डू यू वॉच पॉर्न? हाउ कैन ही वॉच? इज देयर एनी लाइक डू यू लिसन टू पॉर्न? डू यू लिसन टू पॉर्न एंड ऑल दैट? आप उसको महसूस करते हो? डू यू आप जाना सर्च बॉक्स में डालना ऑडियो डिस्क्राइब्ड कैटेगरी. ताज लैंड जैन के इंटरनेट ट्रैफिक पे आज क्या होने वाला है? क्रेजी बंदा भाई ये. ये आदमी ने सिंगल हैंडली दीपक का लाल कर दिया भाई. दीपक का लाल कर दिया भाई. I loved you. You are very nice. Likewise. You are coming to Taj Land It's today. याद रखना मेरे पास डंडा है यहाँ पे. अंधे के साथ तुझे कल सुबह तक लगड़ा भी बना दूंगा. तो भव्य भाई, ये जो आपकी कंडीशन है, जो इज दिस क्यूरेबल? लाइक कैन यू, जो ऑर्गन डोनेशन होता है, आईज, वो ट्रांसप्लांट हो पाता है कुछ उसमें? एक्चुअली सिर्फ कॉर्निया ट्रांसप्लांट होता है. मेरा दूसरा आँख का हिस्सा रेटना खराब है. So that's why that's inapplicable. So sad. Very sad. Just like your life. Oh! Shit, bhai.
आज दीपक जी पे मेरी गंदी नजर लग गई है. Bhavya bro, what do you great want in sense life, of man? Humor, bhai, yeah. So, Bhavya bhai, stand up कर रहा हूँ अभी, उसी में आगे थोड़ा try करना है. So, so cool, man. And Abhi, are you here? I'm India? Here till the end of this year, yes. Okay, okay. And? September 21st. 21st already de diya hai maine. Are you free on 30th September? Yes, sir. Would you like to open the show? I would love to. Nice. Oh. Yeah. Nice. I'll see. No way, Samay. No way, man. There is no show on 30th September, but for sure in October I'll be doing another show, and I will call you for that. Thank you so much. Thank you so much for coming here. Let's go, Samay. Like, do you have good 10 minutes? I do. I have a tight 10. For sure, bro. Let's do it for you then. Thank you. In October or November, for sure. Thank you so much. Is there anything you would like to say? Because you are very inspiring, bhai. Okay, you don't know how inspired. Like, hamari gaan phad gaya aapko dekhe, bhai. You are fucking amazing. You are a fucking legendary person. Yes. I've never met someone like yes. you, bhai. Okay. So, just any motivational words? Because many people are going through shit in lives, and how do they turn their life around? And how do they get the confidence to live? Like you do. कुछ नहीं, मज़े करो, मेहनत करो, और कभी भी जिंदगी में चुनौती आए तो दीपक कलाल देख लो. That's fucking good. तो it's time to score Bhavya Shah. मैंने दिए हैं 9. Because I don't think he'll give himself a 10. हाँ, मुझे ये भी लगा था कि समय कहेगा कि जीतना चाहिए भाई. I did give you yourself a 10. 10, okay. 10 from the. 9 तो. 8.5. 8.5 man. This all comes down to Balraj guy. I'll give a 9. So that makes your average 9.5. Nah. I think 8.5 9 दिए होंगे. 9 दिए भाई. समय सही था भाई, ये सुपर है साथ वाले भाई. Oh, you're fucking right, bro. Bro, I was so right, man. That's why I also gave a 9, dude. I was like, fuck, this is us too. This show sucks, man. Thank you so much for having bro, me. This fucking, was such an honor. You, man. I fucking love you, man. Thank you so much, man. This guy, man. भाई एक बार सुना था ना भाभी शाह. ये इन्होंने काम खराब कर दिया ना, 10-10 देके. तो गाइस, आई हैव अ वेरी अनफॉर्चुनेट न्यूज़ टू शेयर. कोई विनर नहीं मिला. रिफंड इज अ वेरी बोरिंग थिंग टू डू. सो हाउ अबाउट वी गिव यू समथिंग क्रेजी क्रेजी. सो मेक सम नॉइज़ फॉर द फाइनल सरप्राइज एक्ट, पुनीत सुपरस्टार. समय तो कैसे हो मेरा रील्स का चाहने वाले, और कैसे हो समय रैना का चाहने वालों. तो दोस्तों, आज आप लोगों के
पीस जो है मुझे परफॉर्म करने का मौका मिला है और सारे के सारे मुझे ऐसा लग रहा है कोठी बंगले वाले लड़के बैठे हुए हैं और प्रॉपर जो है कोठी बंगले वाली वाइब आ रही है। और मेरे दोस्तों आजकल के नल्ले बेरोजगार कुछ छबरी यहाँ पे जज भी बैठा हुआ है, ये साले आजकल के नल्ले बेरोजगार छबरी बिगड़ेंगे, चोर छेप पत्रे और साले चप्पन चोर खसी कलोनी के बिगमंगे लड़के अपना नकली नाम दीपक कलाल छाट रख लेते हैं लड़कियों को ये लगे कि ये बिगमंगे चोर साले को कोठी बंगले वाले लड़के, ये साले आजकल के नल्ले बेरोजगार छबरी बिगमंगे चोर देव कतरे अपने काम को जो है कॉमेडी टीम और जज बताते हैं और ये सारा चोर दीपक कलाल ये तुम लोगों का टैलेंटेड जो है जजमेंट दे रहा है ताकि बड़ी बड़ी कोठी बंगले वाली लड़कियों को लगे कि ये बिगमंगा चोर साले कोई कोठी बंगले वाला है, ये साले दीपक कलाल ने 3 घंटे से बैठे बैठे टट्टी कर दी है और साले लोगों को लगे कोई कोठी बंगले वाला लड़का है, ये सारा चोर कल मैं इसके ताज होटल में गया तो ये सारा मुझे बोलता है मेरे ताज होटल का कमरा लिया है 40,000-50,000। अब चोर साले ये बता कि तुझे समय रैना ने जो है बिगमंगों के इधर-उधर को होटल दिया खाने के लिए दिया, साले बिगमंगे चोर साला 52 साल का बुड्ढा है अबे जजमेंट कर रहा है साला चोर बाजार का कोट पैंट पहन के आ गया। साले चोर बुड्ढा साला साला आपका करोड़पति बताता है साला मेरा घोड़ा तक नहीं कपाया अपना साला इतने दिन से घोड़ा लेके घूम रहा है साले बेटे साले चोर बाजार से साला कमाटीपुरा में साला 250 रुपए में ठुकाई करता है मीठा साला लोगों को साला लोगों की मानेगी चलती करता साला भाई पुनीत भाई पुनीत भाई हां पुनीत भाई और मारो इसकी जान और मारो कोई बात नहीं पुनीत भाई थैंक यू सो मच फॉर कमिंग यार पुनीत भाई। तो दीपक भाई ये साला जोगिंदर के बहन को गालियां देता है साला क्या खुद इतना बड़ा भिखारी है दिल्ली में आके गुजरों के पैसों का तलवा चाटता है साले की लाइन देखो इसको समय रहना ने साले ने ताज समय रहना ने ताज होटल में से 3 दिन के लिए कमरा दिया है और साला भिखारी कहता है मैंने अपने पैसों से लिया है चोर साले साले ये साला मीठा इनको जज करेगा अबे तुम झाटू हो गया इसको इससे चटमेल ले रहे हो तुम लोग इस झाटू दीपक कहा से चटमेल ले रहे हो सालो इनसे ज्यादा कॉमेडी किंग तुम हो इनसे ज्यादा कॉमेडी है तुम हो ये साला झाट की दुकान ये बताएगा तुम लोगों का परफॉर्मेंस कैसे करेगा पुनीत भाई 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 शो एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक दीपक कलाल मीठा रोको यार तेरा मुंह में पेशाब करके चले जाएंगे कॉमेडी करके एक सेकेंड पुनीत भाई का हमने सुन लिया मुंबई में आके और ये साला बोलता है कि मैंने 40,000 रुपए का कर्जा लिया है कल मैं शीश के ताज होटल गया परसों मिलने मुझे कहता भाई मैंने तो 65,000 का कमरा लिया है लाइव डाली है इसने ये बोल इन लोगों को कि 3 दिन से तू समय रहना का खाता है मुंबई में और समय रहना तेरे को इज्जत दे रहा है ये साला दोगला आदमी इतना बड़ा दोगला है ये साला टट्टी है टट्टी ठोको तालियां देखो भाई पुनीत भाई देखो यार पुनीत भाई देखो यार हमारे गेस्ट हैं वो यार तो ऑफ कोर्स उनको हम स्टे तो देंगे यार फ्रॉम अस तो ये बोलना कि इसको इसके 299 के कमरे में भेज दो यो रूम में 299 के कमरे में रहता है
ये तू नहीं की नहीं के कमरे में रहता है ये तेरे को होटल समय रहना ले लेके दिया भाई तू वो तो गेस्ट है ना वो तो बोल साल तो ये अपना कैसे बता रहा है भाई इन्हीं का यार होटल तो इन्हीं का यार समय रहना भाई मेरे पास सुनो प्यार से बात कर रहा हूं समय रहना के पास मैं 5 दिन पहले समय भाई का मेरे पे फोन आया कहता भाई ऐसी ऐसी बात है मैं ला ठीक है समय भाई ने मुझे होटल करके दिया मैं खुद कबूलता हूँ भाई मैं ये क्यों बोलूंगा कि मैंने अपने बच्चों कराया पूरी दुनिया के सामने बोलता हूँ ये छात की दुकान ये कैसे बोलता है कि मैंने अपने बच्चों का कराया भाई ठीक है साले हाँ ठीक है ठीक है ठीक है भाई पुनीत भाई पुनीत भाई इतना बोल दिया आपने सुन तो लो भाई तो दीपा भाई जोरदार तालियां यार देखो यार पुनीत भाई हमारे गेस्ट है दीपक भाई यही चुनती भाई आप दोनों भाई देखो चाहे जो भी हो भाई हम सबको एक दिन मरना है भाई तो क्यों हम इतनी लड़ाई वड़ाई में रह रहे हैं सुन जिसकी रोटी खाता है अगर तू नहीं लेगा कोई नहीं भाई मारूंगा साला तुझे तो कोई रोटी खा तो एक तट्टी खाता है निकल साले भाई रुक जा यार तेरे हाथ के नीचे जाना कोट भाई बोलने तो दो उनको यार थोड़ा मुझे अबरू नुकसान भरपाई का दावा ठोकना होगा मुझे 2 करोड़ डॉलर्स किसी भी हालत में चाहिए मेरी मम्मी लोलो कलार और पापा पोको पलाल को भी फोन करके मैं मुझे मैं तुम्हारे ऊपर अबरू नुकसान भरपाई का दावा ठोकूंगा ये मेरे कैरेक्टर के ऊपर लांछन है मेरे चरित्र के ऊपर बट्टा लगाया है तुमने सोशल मीडिया पे लोग मुझे हमेशा पराया समझते हैं क्योंकि दोस्ती वो होती है जब आप साथ में ट्रेन में ट्रैवल करते हो एक समोसा 1/2 करके खाया है थारा भाई जोगिंदर और पुनीत ने दोनों में प्यार है तुम्हें बताएं मुझे दिक्कत क्यों है दोस्त बनाने में क्योंकि मेरे मम्मी डैडी अमेरिका से हैं मेरी मम्मी जो है वो मेक्सिको में पार्टी करती है और इसकी मम्मी कहते हैं बेटा मुझे आगरा लेके चल मुझे आगरा लेके चल मेरी मम्मी मेरी मम्मी जब मैं रोता था तो गाना गाती थी जिंगल माल जिंगल माल जिंगल ऑल द वे और इसकी मम्मी गाना गाती थी सो जा मेरे भड़विया सो जा मेरे लौड़िया मेरी मम्मी का नाम लोलो है इसकी मम्मी का नाम शकुंतला है मैं कहता हूं एलेक्सा ओपन द डोर सीरी ओपन द डोर अगर सुन तू असली कॉमेडी किंग बन रहा है ना मेरे माँ बाप के अलावा मेरे परिवार के अलावा मेरे पे सिर्फ कमेंट पास लेकिन तुम्हारा पूरा परिवार कॉमेडी है अगर मेरे माँ बाप को गाली दी इसे यहीं मारूंगा कोई नहीं बचाएगा इसे यहां पर पूरे सेट के अंदर यहीं नंगा कर दूंगा अकेला आया हूं अकेला मुंबई में अगर सुन अगर ये असली कॉमेडी किंग है असली कॉमेडी का रूल क्या होता है असली जो जेन्युइन कॉमेडी मैन होता है मैं खुद का मजाक उड़ाता हूँ कॉमेडी का एक बहुत बड़ा रूल होता है टू बी अ गुड लिसनर ऑल्सो ठीक है तो एक सेकंड जरा बैठ जाइए प्लीज ये ऑडियंस पूरी 150 ऑडियंस बैठी है दे बीन लिसनिंग टू अस फॉर द लास्ट 2 आवर्स ओके सो लेट्स लेट दीपक भाई हुज बीन अ जज ऑन आवर पैनल दिस इवनिंग लेट्स गिव अ राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर बीइंग सच अ वार्म पर्सन सच अ वार्म पर्सनालिटी टुडे आपको लगता है कि जिम्बा दीपक जीत सकते भाई चुप देखो सीरियसली देखो मेरा प्रॉब्लम क्या है मेरे दोस्त क्यों नहीं है क्योंकि मैं एक वेल टू डू फैमिली से हूं इसीलिए मेरे दोस्त नहीं है अगर मैं इसके साथ ट्रेन में घूमूं इसके साथ 299 के कमरे में रहूं तो ये मुझे अपना मानेगा मेरी गलती यही है कि मैं एक टैलेंटेड बंदा हूं मैं इंग्लिश में पोएम्स लिखता हूं और मेरे पास टैलेंट है कल जाके अगर मैं ऐसे टट्टी बटन को लगा के ये सब अगर मैं करने लगूं तो मुझे भी रिक्शा ड्राइवर टायर पंचर्स ये सब लोग फॉलो करेंगे देखो मुझे कम लोग फॉलो करते हैं लेकिन जितने भी फॉलो करते हैं देखो वो ये मेरे ह्यूमर को समझता है ये मेरे टैलेंट को समझता है ये
बना रहना के होटल पैसों से, ये बोल दे बस, ये बोल दे अगर तू, तुझे तेरी माकी का समय ये बोल दे बस, मैं शांत हो जाऊंगा। जो तेरे को मुंबई में रहने के लिए खार दे रहा है, जो तेरे को खाने के लिए दे रहा है, जब तू उसी का नाम नहीं ले सकता, उसी की इज्जत नहीं कर सकता, तो तू क्या कॉमेडी का झाट करेगा साले? ठीक है, जितने भी लोग हैं उनको मैं ये कहना चाहूंगा कि मैंने समय रैना की हराम की रोटी खाई है। भाई सुनो, आप जो चाहते थे इन्हें बोल दिया, इसका कोई जरूरत नहीं थी। दीपक भाई बहुत अच्छे आदमी है, जोर आता है दीपक भाई के लिए। देखो मैं समय रैना का गेस्ट हूं, राइट, मैंने खाया, बट इससे तो आके क्यों खाया वहां पे? भाई मागसम भाई ताज, मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, 10 रोटी उसके बाद में भाई इतनी दाल मखनी, और तुम्हें पता है लिटरली मतलब वो जो हाउसकीपिंग वाले हैं ना क्लीनिंग करने के लिए, भाई ऐसे ले रहा था जैसे कुत्ता चाट के खा गया प्लेट, कुछ भी नहीं था। आपने बहुत लड़ाई कर ली, बहुत सालों तक लड़ाई कर ली, मैं क्या कहता हूँ अभी दोनों, ये आप पकड़िए और ये आप पकड़िए, पुनीत भाई ये दोनों कॉन्डम आप दोनों रखें, और कभी बच्चे पैदा मत करना आप दोनों, और एक बार पुनीत भाई, और आप अगर आप दोनों को मेरा कुछ भी इज्जत है प्यार है तो भाई भाई सुनो, भाई सुनिए, लड़ाई माफ करो और सारी पुरानी बातों पर मिठी मारो, ठीक है, और एक बार जोरदार हो जाए भाई दोनों का यार। अरे यार खत्म करो यार अभी। Guys, do you want to see that both of friends? भाई हो जाए फिर, हो जाए भाई। ठीक है तो आज की पार्टी पुनीत की तरफ से। अब जब मेरी पार्टी होती है 70-80 हज़ार की होती है, वैसे होनी चाहिए, ये नहीं कि रेलवे स्टेशन पे जाके समोसे खा गए। भाई देखो जो भी यहाँ चीज हुई, दीपक भाई अपना भाई है और बड़ा भाई है भाई, और ये बात जोरदार तरह जो है भाई, सबको सच भाई एक बार बता, पुलमैन में तू क्यों करेगा खर्चा, जो तेरे को बुला रहा है पुलमैन? एक मिनट, सुनो, वो गले तभी लगाएंगे आपके साथ जब आप सिर्फ उनके बारे में कुछ अच्छा कहोगे। एक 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 चीज अच्छा बोल दीजिए उनके बारे में, एक चीज, बस एक चीज पक्का। हाँ बस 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 बोल दो, बस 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 बस। चलो भाई ये जो भाई ये वो दिखाना जरा पैकेट कॉन्डम का, भाई ये जो कॉन्डम का पैकेट है ये हमारे साइज पे नहीं आ रहा, मतलब हमने लगा के देखा, समय भाई ने लगा के देखा, भाई ने ये दीपक कराल को फिटा रहा है, भाई का इतना लंबा है, लगा दो तालियां भाइयों के लिए। और एक मिनट, हाँ दीपक भाई एक सेकंड, पुनीत भाई एक सेकंड, दीपक भाई थैंक यू वंस अगेन फॉर कमिंग ऑन दिस शो, यू नो, राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर दीपक भाई for being such a sweetheart, for being such a gentleman and entertaining us all tonight. Look at that. So Deepak bhai, can we have a few words gentle about Puneet bhai? Ab roast nahi. Dekho Puneet jo hai wo matlab dil ka acha hai, bas yahi hai ki ek baar kam se kam bill bhar de. Maasam सीरियसली मतलब मेरा 4-4, 5-5 लाख का खर्चा हुआ है सर, कुछ अच्छी बात है तो अच्छी बात, मतलब यही कही फ्री फंड में खिला दूंगा इसको, खुश हो जाएगा ये पांचवी बार। नहीं, ठीक है अच्छा सुनिए ना अभी लास्टली समथिंग नाइस फॉर समय फॉर क्रिएटिंग इंडियाज़ गॉट टैलेंट। देखो मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, दुनिया मेरी फैन है लेकिन हाँ मैं समय का बहुत तगड़ा फैन हूँ, बिकॉज उसमें वो हर एक चीज है, नंबर वन ह्यूमर इंस्टेंट, मतलब वो जो बोलता है मतलब एकदम इंस्टेंट होता है, और मम्मी की कसम मैं यहाँ पे आया उन्होंने मुझे कहा कि कोई भी स्क्रिप्ट नहीं है, कुछ भी नहीं है, यू जस्ट चिल आउट, दिस इज द फर्स्ट टाइम इन माई लाइफ आई डिड द शो विच इज जीरो स्क्रिप्टेड, ट्रस्ट मी इट्स नॉट दैट आई डिड द शो, यू नो वॉट आई सेलिब्रेटेड इट। And not only this, only because of that, his London show is sold out, New York was sold out. And I tell you one thing, मतलब इनको मतलब जब इन्होंने मुझे follow किया, I had tears in my eyes because
यू नो मतलब लोगों ने गालियां दी मेरे ह्यूमर को, डार्क ह्यूमर को नहीं समझा. एंड यू नो टुडे आई से एवरीबॉडी दैट लुक एट दिस, समय इज फॉलोइंग मी बिकॉज मेरा जो कंटेंट है, मतलब पहले मुझे बहुत अच्छे अच्छे लोग फॉलो करते थे, बट देन आई वेंट अवे इनटू नेगेटिविटी. बट इनके कारण मुझे वापिस एक अच्छा स्टेज मिलेगा और मुझे अच्छे अच्छे लोग फॉलो करेंगे. And you know what? समय रहना सिर्फ मेरे बन के रहना. That's it. Round of applause for Deepak bhai. Thank you so much. समय रहना मेरी जान है. And lastly, I would like to request Puri bhai to say what do you think about India's Got Latent. आपको क्या लगता है India's Got Latent के बारे में? Thank you so much यहाँ पे आने के लिए भाई. ये शो के बारे में तो मैं ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा क्योंकि मैं इतनी जानकारी नहीं है मुझे. बाकी जो बोलूंगा सच बोलूंगा. बाकी समय भाई है, समय भाई को मैं काफी टाइम से जानता हूँ, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और काफी अच्छे स्टैंड अप, मतलब जो भी बोलते हैं, मेरे को थोड़ी बोलना नहीं आ रहा, स्टैंड अप कॉमेडियन. तो मैं दो तीन, अभी मैं नीचे होटल में बैठा था तो मेरे दो तीन स्टैंड अप कॉमेडियन, जैसे समय भाई अपना होस्ट करते हैं या फिर कॉमेडी करते हैं, तो दो तीन लोगों का नाम मेरे को और भी याद है, जैसे कि या फिर एक दो और भी हैं, लेकिन भाई इन लोगों में वो बात नहीं है जो समय भाई में बात है. और भाई ये जेन्युइनली बता रहा हूँ मैं, मैंने कितने कॉमेडियन देखे हैं जो समय भाई की तरह कॉमेडी करते हैं, किसी के साले के झुरियां हो रही है मुंह पे, किसी के दाढ़ी में छेद हो रहे हैं, किसी की दाढ़ी वाइट हो रही है. लेकिन भाई एक चीज और भी होती है, जब मेरे को भी 8 से 10 साल हो गए वीडियो बनाते हुए, 5 लाख से ऊपर वीडियो बना चुका हूं मैं, लेकिन क्या होता है कॉमेडी करने के साथ साथ ना चेहरा भी फनी होना चाहिए, चेहरा भी क्यूट होना चाहिए. जैसे अभी मेरी फनी मतलब अच्छा, जैसे अभी मैं कुछ कंटेंट अपने बना रहा था तो लोग कुछ लोग मेरे को कॉपी कर रहे थे, तो मैंने एक वीडियो बनाया था उस पर जिसमें 10 मिलियन व्यूज थे, उसमें मैंने ये बोला था कि भाई देखो अच्छी कॉमेडी करने के साथ साथ ना अच्छी बॉडी भी होनी चाहिए ताकि आप कहीं जाओ तो लोग आपको पसंद करें, लड़कियां आपके साथ बैठे हैं, लड़कियां आपसे बातचीत करें, ये नहीं है कि कॉमेडी कर रहे हो गर्दन पे मेल जम रही है, टांगे काली हो रही है. और तो उसमें क्या होता है लड़कियां नहीं आती भाई, मैं जब भी जाता हूं ना कहीं तो लड़कियां भी पास, मैं कोई गलत वे में नहीं बोल रहा, मतलब लोग मेरे को अपने पास बिठाते हैं, सेल्फी लेते हैं, समय भाई की बात पे आते हैं तो बहुत ही प्यारे इंसान है, बहुत ही क्यूट इंसान है और इनसे प्यारा बंदा इस दुनिया में नहीं है कोई यार, सच में समय भाई का चाहने वाले. शुक्रिया सो मच गाइस. और ये वाला शो जो है मेरे आने के बाद, तो पहले मुझे लग रहा है जो भी ये वीडियो जहां पर भी अपलोड करेंगे मैं जरूर देखूंगा, मुझे लग रहा है पहले मैंने आंकड़ा लगाया था 1 या 2 मिलियन का, क्योंकि भाई इसमें कोई इतना तगड़ा कोई चीज नहीं थी, लेकिन मेरी एंट्री के बाद 100 मिलियन व्यूज जाने वाला है, लिख के ले लो भाई. शुक्रिया दोस्तों. All right guys, make some noise for Deepak Kalar and Puri Superstar once more. Thank you so much for Balraj guy for being the gentleman and hard part of it. Dosti, let's go. Let's go guys. That was India's Got Latent. Thank you so much for watching guys. Bonus moment aa raha hai, bonus moment. All right, that's time Vijit. Vijit, I don't know how is it pronounced. Ha, Vijit is, no, fine. It's pronounced members only content. गाना सुना आपने? निगाहों मैं दिल लेने वाले, ये गाना नहीं सुना आपने? सुना है भाई. तो ऐसे में क्या होता है भाई, आप किसी गांड मारी है आपने ऐसे में किसी की? आपका ही मालूम है. फिर समय गाएगा निगाह मारता निगाह अपना. Okay, that was it. Great, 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 and another great, and one of the craziest episode of India's Got Latent. And जो समय ने ये जो India's Got Latent की series लाई है ना भाई, it is one of the craziest series. We have been enjoying it since last 2-3 months. तो भाई बहुत ही crazy चल रहा है scene. And we hope आपको भी मज़ा आ रहा होगा हमारे साथ ये series enjoy करना है. मज़ा आ रहा है तो इस video को like करना, ऐसे मिलेंगे नई video के साथ. Till then आप हम follow कर सकते हो. Instagram link is in description. And just remember one thing, you have to grind to shine. Take care. Bye-bye. Bye-bye.